Welcome back friends, this is Current Affairs Funda, Free Education Revolution. Subscribe our channel for regular updates. So today I will discuss the board and stream concepts. Fine, as per the request of our user, हमारे यूजर्स ने काफी कहा है कि सर हमें बोर्ड एंड स्ट्रीम्स के कॉन्सेप्ट में बहुत ज्यादा दिक्कत आती है, वो क्वेश्चंस नहीं सॉल्व हो पाते हैं, इसलिए मैं बोर्ड एंड स्ट्रीम के कॉन्सेप्ट को आज डिस्कस करूंगा. एंड फ्रेंड्स, दिस वीडियो विल इन द फॉर्मेट ऑफ बायलिंगुअल फॉर्मेट्स. बायलिंगुअल दैट मींस आई विल एक्सप्लेन द वीडियो इन हिंदी एज वेल एज इन इंग्लिश. मैं वीडियो को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में इसका अनुवाद करूंगा, जिससे आपको आसानी से सारे क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे. फाइन, बट फ्रेंड्स आपको वीडियो लाइक एंड शेयर जरूर करना है. You have to like the video because a lot of people will be benefited from this channel. That's why I'm doing it right now. So about us, basically we are delivering free education. हम आपको educations affordable उपलब्ध करा रहे हैं. ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करिए और अपने फ्रेंड्स तक इस वीडियो को पहुंचाइए. Spread the word among your friends and share for those people who cannot afford the coaching classes. And friends, if you want any specific topic video, then do comment on our Facebook channel that is here, facebook.com/currentfsfunda. ये हमारा Facebook channel है, इसको like करिए और यहाँ पर अपने doubts पूछिए. आप हमारा Facebook का group भी join कर सकते हैं, उस group का नाम है Current Affairs Funda Academy. ये YouTube, Facebook पर search करिए, आपको group मिल जाएगा. So friends, first of all, in board and stream concepts, we will discuss the basic fundamental of board and stream. What is the सर्टन कीवर्ड्स हियर, कुछ कीवर्ड्स हैं जो आपको आने जरूरी हैं, इसलिए मैं सारे के सारे पहले वोट एंड स्ट्रीम के कीवर्ड्स को डिस्कस करने जा रहा हूं यहां पर. फाइन, सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज द मीन ऑफ अपस्ट्रीम, अपस्ट्रीम एंड डाउनस्ट्रीम. सी फ्रेंड्स, इफ the water flow, this is the water. Fine, if the water flow in this direction, fine, this is the flow of water flow in this direction, and your boat or object is here. Suppose your boat is here, this is your boat or any object that is against the water flow. So we will use a term here, that is upstream. Fine, and suppose this is water here and the water flow in the this direction, that is your water flow, and this is your object here, that means boat here. Fine, if boat or object along the water flow, fine, so we will use a term that is downstream here. Fine, so I know you understand the meaning of upstream and downstream. देखिए, upstream में क्या करना है, अगर पानी का flow, पानी की धारा का जो प्रवाह है, flow है, वो इस direction में है, ठीक है, मैंने arrow बना रखा है, और इसके opposite में अगर आपकी boat का direction है, ठीक है, flow होने का, तो हम उसको क्या कहेंगे, upstream. जो boat है ये upstream में चल रही है, ठीक है. इसी तरीके से अगर ये आपका पानी है और इसमें इस साइड में आपका पानी का फ्लो है, ठीक है, जिस तरफ एरो लगा हुआ है, और आपकी बोट जो है ना, बोट भी उसी एरो की तरफ फ्लो हो रही है, तो हम इसको क्या कहेंगे, डाउन स्ट्रीम. फाइन, नाउ फ्रेंड्स वी विल टेक एस बी, दैट इज नोन एज अ स्पीड ऑफ बोट इन स्टिल वाटर, स्पीड ऑफ बोट in still water. Fine, second thing we will use here, SC, that means velocity of stream. So kindly note down along with me, velocity of stream, velocity of the stream we will known as a SC here. Fine, and what is the mean of by here, by it will be speed of upstream, speed of upstream, and x it will be speed of downstream. Fine,
Now friends, there are certain formulas that you need to know. First, it will be SB, that is your first formula. SB is equals to 1 by 2 x plus y. Fine, SB, that means speed of boat in still water, that we have learned previously. Second, what is the mean of SC here? SC, that means velocity of stream. So velocity of stream, it will be half x minus y, where x is a downstream and y is a upstream. Fine. And third one, what is the mean of x here? So x, this will equals to SB plus SC. X, that means speed of downstream, it will be equals to speed of boat in still water, that means SB plus SC, that means velocity of the stream. Now fourth one, what is the mean of y is equals to, y will be SB minus SC. Okay, so आपको क्या है, चार फॉर्मूलेज याद रखने हैं. SB क्या होता है? SB मैंने अभी आपको बताया था कि स्पीड ऑफ बोट इन स्टिल वाटर, ठीक है. तो जो SB होता है वो स्पीड ऑफ बोट होती है स्टिल वाटर, ठहरे हुए पानी में. तो इसको क्या करना है, हाफ और x प्लस y. x आपका क्या है, ये आपको डाउन स्ट्रीम और अपस्ट्रीम को ऐड कर देना है और हाफ कर देना है उसका. तो आपका क्या निकल आएगा, स्पीड ऑफ बोट इन स्टिल वाटर. ये हैं चार फॉर्मूलेज आपके, जिनको हम यूज करके क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे. नाउ लेट्स गो फ्रेंड्स. फर्स्ट क्वेश्चन हियर, अ बोट रोड डाउन अ रिवर एट 21 किलोमीटर पर आवर, दैट विल बी के बाई एच, दैट मीन्स किलोमीटर पर आवर, एंड रोड अप इन द रिवर एट 9 किलोमीटर पर आवर. फाइन, सो व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम. तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक बोट जो है वो एक नदी में रोड डाउन, मतलब कि पानी की धारा के साथ में चल रही है और एक बार उसके अगेंस्ट में चल रही है, ठीक है. तो यहां पर आपको वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम निकालना है, ठीक है. तो सो फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रेंड्स, सी द सॉल्यूशन. दिस इज टोटली डिपेंड ऑन द फॉर्मूला. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल दैट इज गिवन हियर, स्पीड ऑफ बोट अलोंग द स्ट्रीम, अलोंग द स्ट्रीम इट विल बी 21. Road down, that means this is along the stream, so we can also say it will be x. Fine, x, that means downstream. So x, that is given here 21 kilometer per hour, and friends, up into the river at 9 kilometer per hour, that means this is given here y. So it will be 9 kilometer per hour, that is given here. And what is asking here, what is the velocity of stream, that means velocity of stream, it will be SC. You need to find out the velocity of stream, that is SC. You need to find out SC here. So friends, what we have learned previously, the formula of SC, that means velocity of stream, it will be equals to half x minus y. Put the values here, half, what is x here, 21 minus 9, it will be 12 divided by 2, so it will be 6 kilometer per hour, that is the velocity of स्ट्रीम. तो देखिए, स्ट्रीम की वेलोसिटी हमने यहाँ पर निकाल दी. यही हमसे क्वेश्चन ने पूछा है कि आपको एस सी निकालना है. अब जब हमें यहाँ पर एक्स दिया हुआ है, एक्स का मतलब है कि आप जो है रोड डाउन अ रिवर एट 21 किलोमीटर, ठीक है, मतलब कि जो डाउन स्ट्रीम है वो हमें 21 किलोमीटर दी हुई है, और रोड अप, ठीक है, ये जो ये हमें 9 किलोमीटर पर आवर दिया हुआ है, मतलब कि बाई, ठीक है, जो अप स्ट्रीम दी है वो हमें दी है 9 किलोमीटर पर आवर, ठीक है. तो यहां से हम एस सी निकाल सकते हैं, मतलब कि वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम. तो इसका डायरेक्ट फार्मूला होता है, उसकी हेल्प से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं. आइए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स. ये टोटली क्वेश्चन जो है वो हमारे फॉर्मूले बेस्ड है. अगर आप यहां से वैल्यूज को डिकोड कर सकते हैं, देन यू कैन इजिली सॉल्व द क्वेश्चन. अ स्विमर कैन स्विम डाउन स्ट्रीम एट 14 किलोमीटर पर आवर. ओके, सो डाउन स्ट्रीम and downstream is given here, and upstream, that is
6 km per hour. What is the speed of swimmers in still water? Fine. So what you need to calculate? You need to calculate SB here. That means speed of swimmer in still water. So what is the value of SB? It will be half downstream plus upstream. Fine. So downstream plus upstream. So it will be half. What is the value of downstream here? That is 14 plus upstream 6. So 14 plus 6, it will be 20. 20 divided by 2, it will be 10 km per hour. That is your finally answer here. Fine. First of all, friends, we will discuss some easy basis problems. Okay. And after that, we will increase the level of questions. Fine. तो देखिए पहले हम कुछ इजी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जिसके बाद में हम कुछ बड़े लेवल के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे ठीक है. तो क्वेश्चन ने यहां पर कहा है कि एक स्विमर जो है वो डाउन स्ट्रीम उसकी दी हुई है 14 किलोमीटर पर आवर और अप स्ट्रीम दिया है 6 किलोमीटर पर आवर ठीक है. तो यहां पर आपसे पूछा है कि स्विमर की जो स्पीड है वो स्टिल वाटर में बताइए, मतलब कि एसबी की वैल्यू पूछी गई है. तो ये जो स्विमर की स्पीड होती है स्टिल वाटर में, इसका फार्मूला होता है हाफ इनटू डाउनस्ट्रीम प्लस अपस्ट्रीम. सीधा सीधा आपको यहां पर ऐड करना है ठीक है. आइए नेक्स्ट की बात करते हैं. नंबर 3 हियर, द स्पीड ऑफ बोट इन स्टिल वाटर इज 4 किलोमीटर पर आवर व्हाइल इट्स स्पीड अगेंस्ट द स्ट्रीम दैट इज 2 किलोमीटर पर आवर. व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम? व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम? यू नीड टू फाइंड हियर. तो क्वेश्चन में दिया है कि एक बोट है उसकी स्पीड जो है वो स्टिल वाटर में 4 किलोमीटर पर आवर है. दैट मींस एस बी दैट इज गिवन हियर 4 किलोमीटर पर आवर एंड इट्स स्पीड अगेंस्ट द स्ट्रीम. व्हाट इज द मीन ऑफ अगेंस्ट द स्ट्रीम? अगेंस्ट द स्ट्रीम दैट मींस अप स्ट्रीम. सो बी डिनोट अप स्ट्रीम एज अ बाई हियर. सो बाई इज गिवन 2 किलोमीटर पर आवर. And what is the velocity of steam? You need to calculate the SC here. So friends, what is the relation between all of them? Y is equals to SB minus SC. This is the formula that we have learned previously. So what is the value of Y here? That is 2 here. SB that is 4 here. Minus SC you need to find out here. Fine. So SC will be as it is. So friends, from here we can say SC it will be 2 kilometer. पर और दैट इज आवर आंसर ठीक है. क्वेश्चन में हमें सब कुछ दिया हुआ है, एस बी दिया हुआ है और बाई दिया हुआ है और एस सी हमसे पूछा है. तो तीनों के बीच में एक रिलेशन होता है. अभी मैंने आपको जो चार फार्मूले बताए सारे के सारे क्वेश्चंस केवल उन चार फार्मूले पर ही बेस्ड है ठीक है. नाउ लेट्स मूव फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन हियर फ्रेंड्स. पुट द वैल्यूज इन फार्मूला. सारी वैल्यूज को फार्मूले में रख दोगे आप, आपको आराम से यहां पर वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम दैट मींस एससी मिल जाएगा ठीक है. नेक्स्ट बात करते हैं नंबर 4 की. द स्पीड ऑफ बोटमैन इन द डायरेक्शन ऑफ स्ट्रीम. इन द डायरेक्शन, फर्स्ट ऑफ ऑल रीड द लैंग्वेज वेरी केयरफुली. दैट इज सेइंग डायरेक्शन ऑफ स्ट्रीम इज 15 किलोमीटर पर आवर व्हाइल द वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम इज 1.5 किलोमीटर पर आवर. देन यू नीड टू कैलकुलेट व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ बोटमैन against the stream. Fine. So friends, right now 15 km per hour direction of stream, that means this is your downstream and B denote downstream as a x here. So x it will be 15 km per hour. Fine. And the velocity of stream that is given here, so we can say SC is given here 1.5 km per hour. And friends, you need to calculate what is the velocity of boatman against the stream. Against the stream, that means you need to calculate the by here. Fine. By, that means you need to calculate the speed of upstream. Speed of upstream. Fine. So what is the relation between in all the three values? X, by and SC. SC. That means friends, the velocity of steam is equals to half x minus y. That means downstream minus upstream. Put all the values here. SC that is given here 1.5 and half. What is x here? That is given here 15
minus y you need to find out. So friends, cross multiply, so it will be 15 minus y equals to 3, 1.5 into 2. And now what will be the y? By it will be 12 kilometer per hour. By that means speed of upstream, your speed of upstream that is equals to 12 kilometer per hour. ठीक है, तो क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, x दिया हुआ है, x क्या होता है स्पीड ऑफ डाउनस्ट्रीम। तो अगर हमें डायरेक्शन की बात करते हैं, डायरेक्शन ऑफ द स्ट्रीम, जिस तरफ जल का प्रवाह है, धारा का प्रवाह है, उस तरफ की अगर बात की जाए तो उसको हम क्या कहते हैं, डाउनस्ट्रीम। ठीक है, हमें x दिया हुआ है, x का मतलब है डाउनस्ट्रीम हमें दी हुई है, और वेलोसिटी दी है स्ट्रीम की, मतलब कि sc दिया हुआ है, और पूछा है हमसे भाई, तो ये फार्मूला होता है, इस फार्मूले में सारी वैल्यूज आप रख दो, आपको रिलेशन यहां से मिल जाएंगे। ये फ्रेंड्स कुछ इजी लेवल के बेसिक प्रॉब्लम है, इनको आप डिस्कस कर लेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन भी हमारे एग्जाम्स में आ जाते हैं। नाउ लेट्स सी द नंबर 5 हियर। इफ द स्पीड ऑफ बोट इन स्टिल वाटर इज 7 किलोमीटर पर आवर, फाइन, दैट मींस एस बी इज गिवन हियर 7 किलोमीटर पर आवर। Now read the second line here. Its speed against the stream 2.5 km per hour. That means by is equals to by, that means upstream. Upstream is given here 2.5 km per hour. And what is asking here? Then what the speed of what its speed in direction of current? Direction of current, that means friends, you need to calculate the value of x here. X, that means speed of downstream. Direction of current, that means downstream. So you need to calculate the value of x. What is the relation in between SB, y and x? So SB, that means speed of boat in still water, that is equals to half downstream plus upstream, that means x plus y here. So it will be half x plus y is given here 2.5. Fine, and SV that is given here 7. Okay, so what is the value of x here? X, it will be 11.5 kilometer per hour. That is your answer. Fine, देखिए क्वेश्चन में हमें क्या दिया था, SV दिया हुआ था, मतलब कि जो बोट है उसकी स्पीड ठहरे हुए पानी में स्टिल वाटर में 7 किलोमीटर पर आवर की है, तो हमने उसको स्टार्टिंग में SV से डिनोट किया था। By दिया हुआ है हमें 2.5 किलोमीटर पर आवर, पूछा क्या है हमसे, x पूछा है, मतलब कि डाउन स्ट्रीम की स्पीड पूछी है, और अप स्ट्रीम हमें दिया हुआ है, और स्पीड दी हुई है बोट की स्टिल वाटर में, तो इन तीनों के बीच में एक रिलेशन होता है SV equals to half x plus y। सारे फार्मूले में एज इट इज वैल्यू रखनी है, और यहां से हमें आंसर हमारा आ जाएगा, x क्या आ जाएगा 11.5। ठीक है, नाउ लेट सी द नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन हियर, नंबर 6 हियर। Friend, this question is a bit tricky. Now read the question very carefully. The speed of boat in still water is 9 km per hour. That means we can say SB is given here 9 km per hour. Fine. And speed of the stream, that means SC is given here 2.5 km per hour. How much time will the boat take to go 9.1 km against the stream? Fine, you need to calculate the value of t here, but friends, the distance is given here 9.1 kilometer, and friends, the question already mentioned one thing here, question ne ek cheez yahan par mention ki hai, against the stream, matlab ki aapko by yahan par pehle nikalna hoga। अगेंस्ट द स्ट्रीम का मतलब क्या होता है, अगेंस्ट द स्ट्रीम होता है स्पीड ऑफ अप स्ट्रीम। ठीक है, अगर आपके पानी का फ्लो एक तरफ है और जो आपका ऑब्जेक्ट बोट है वो दूसरी तरफ बह रहा है, तो हम उसको क्या कहेंगे, अगेंस्ट द स्ट्रीम। ठीक है, मतलब कि हमें अगेंस्ट द स्ट्रीम इसकी वैल्यू जो है अप स्ट्रीम, मतलब बाई, यहां पर हमें बाई की टर्म्स में एक रिलेशन बनाना है। ठीक है, एस बी दिया हुआ है, एस सी दिया हुआ है, टाइम आपको निकालना है, डिस्टेंस दी हुई है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां पर against the stream, that means y is equals to sb minus sc, this is your formula. Fine, the relation between all the three entities is y is equals to sb minus sc. What is sb here?
SB, that means speed of boat in still water, and SC, that means speed of the stream. Fine. So put all the values here. SB, it will be equals to 9 minus SC is 2.5. So from here we can say this is 6.5 kilometer per hour. So what is the value of by here? By, that means against the stream. So by is equals to 6.5 kilometer per hour. Fine. That is your upstream here. And now question is asking how much time the boat take to go. That means you need to calculate the time here. You know very well, time is equals to distance divided by speed. Fine. So what is the distance here? 9.1 kilometer per hour. And what is speed here? That means speed, that means upstream. Fine. So put the value here. It will be 6.5 divided by 6.5. So it will be, friends, 7/5 hour, or we can say 1 hour 24 minutes. That will be your answer. Fine. So it will take time 1 hour 24 minutes. देखिए इस क्वेश्चन में क्या कहा गया था कि जो बोट है उसकी स्पीड जो है स्टिल वाटर में वो 9 दी है आपको, और स्ट्रीम की जो स्पीड है, स्पीड ऑफ द स्ट्रीम, वो हमें 2.5 किलोमीटर दी है, मतलब कि SC यहां पर दिया हुआ है, ठीक है, जिसको हम वेलोसिटी भी कह सकते हैं, ठीक है, वेलोसिटी कहते हैं, वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम हमें दिया है 2.5 किलोमीटर पर आवर. टाइम पूछा है हमसे और डिस्टेंस हमें ये दी है, लेकिन एक चीज मेंशन कर दिया है अगेंस्ट द स्ट्रीम. यहां पर अगेंस्ट द स्ट्रीम होकर अगर होता अलोंग द स्ट्रीम, मतलब जिस साइड में स्ट्रीम है उसी साइड में धारा का प्रवाह आपको निकालना है, लेकिन यहां दिया है अगेंस्ट, तो मतलब हमें बाई निकालना है. बाई हमारा क्या होता है? अपस्ट्रीम होता है. अपस्ट्रीम की वैल्यू आपको पहले फाइंड करनी है. तो बाई क्या हो जाएगा? SB माइनस SC, और ये क्या हो जाएगा? 9 माइनस 2.5, मतलब कि 6.5. बाई की वैल्यू आ गई हमारी 6.5, मतलब अपस्ट्रीम हमारी आ गई. अब हमसे टाइम पूछा है. टाइम क्या होता है? डिस्टेंस डिवाइड बाई स्पीड होता है, ठीक है, क्योंकि आपको फार्मूला पता होगा, चाल बराबर दूरी बटा समय. स्पीड इज इक्वल्स टू डिस्टेंस डिवाइड बाई टाइम. सो व्हाट इज द टाइम हियर? टाइम विल बी डिस्टेंस डिवाइड स्पीड, ठीक है. इसी फॉर्मूले को यहां से ओरिजिनेट कर लिया मैंने, और यहां से टाइम हमारा क्या आ गया? 9.1 को 6.5 से डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा 7/5 आवर, और आवर को जब घंटों में कन्वर्ट करेंगे तो ये आ जाएगा 1 hour 24 minutes, ठीक है. ये हमारा फाइनल आंसर हुआ. नेक्स्ट फ्रेंड्स, पार्ट टू में कुछ हम अच्छे क्वेश्चन जो SSC टायर 2 टायर 1 में आए होंगे उनको हम डिस्कस करेंगे, लेकिन बेसिक्स जो लोगों को स्टार्ट करने में दिक्कत होती है अब उनको यहां पर प्रॉब्लम्स नहीं होंगी, क्योंकि लोगों को यही नहीं पता होता अपस्ट्रीम क्या होती है, डाउनस्ट्रीम क्या होती है, वेलोसिटी क्या होती है. तो सबसे पहले जो भी मैंने वेरिएबल्स लिए हुए हैं उनको आप ध्यान से कॉपी में नोट डाउन कर लें. सो फर्स्ट ऑफ ऑल रीड ऑल द वेरिएबल्स नेम एंड नोट डाउन इन योर नोटबुक, एंड आफ्टर दैट सॉल्व द बेसिक लेवल प्रॉब्लम्स, एंड आफ्टर दैट इंक्रीज द लेवल ऑफ difficulty. Fine. So friends, if you really enjoyed here, then do like the video. अगर आपको यहाँ पर आपके क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं तो आप वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करिए. फाइन, तो आपको क्या करना है? वीडियो को लाइक करना है, और अगर आपके कोई डाउट्स हैं, कोई कमेंट्स हैं, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं. और फ्रेंड्स, इस वीडियो को शेयर जरूर करिए ताकि जो लोग कोचिंग अटेंड कर रहे हैं उन तक भी ये वीडियो पहुँच सके, जिन लोगों को कोचिंग अटेंड नहीं कर पा रहे हैं फाइनेंशियल इश्यूज के कारण. और अगर आप नए यूजर हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके पास नई वीडियोस आसानी से पहुंच सके. फाइन, इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट मैं बहुत जल्दी इश्यू करूंगा, ठीक है. तो तब तक आप इस क्वेश्चंस को बनाइए, और इसके साथ में जो भी आपके डाउट्स हैं उनको आप करंट अफेयर्स फंडा एकेडमी, हमारा फेसबुक का एक ग्रुप है, वहां पर आप डिस्कस कर सकते हैं अपने कोई भी क्वेश्चंस. आप वहां पर क्वेश्चंस पोस्ट करिए, हमारी टीम और हमारे मेंबर्स वहां पर हैं, वो आपके क्वेश्चंस के जवाब तुरंत आपको देंगे. फाइन, थैंक यू फ्रेंड्स, हैव अ नाइस डे.